हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रियलमी फ़ोन में कॉल पर बात करते समय हमारी आवाज़ ही हमें वापस सुनाई दे रही है या फिर डबल डबल आवाज़ आ रही है तो कैसे सही करेंगे। तो इसे सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आ जाना है। तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे, तो इसी सेटिंग्स में आना है और अब नीचे आकर डायलर ऐप को खोजना है जिससे आप फ़ोन लगाते हैं। देखिए यहाँ पर ऐप आ गया, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। अगर ऐप को खोजने में कोई प्रॉब्लम होगी, देखिए सबसे ऊपर सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है फ़ोन। तो फ़ोन ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। और अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। तो ऐसा करने से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। तो जैसे ही फ़ोन स्विच ऑन होगा तो फ़ोन में नेटवर्क आ जाएगा और नेटवर्क आने के बाद कॉल पर बात करेंगे तो डबल डबल आवाज़ नहीं आएगी और इस तरह से आपका ठीक हो जाएगा। देखिए कभी कभी नेटवर्क में कोई इशू रहता है तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, तो ये सब कुछ समय में अपने आप ही ठीक हो जाएगा। तो इस तरह आप ठीक कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।